ये है कैरियर का 1.5 टन 3 स्टार इन्वर्टर स्प्लिट एसी। आजकल 3 स्टार प्लस इन्वर्टर एसी लोग ज़्यादातर लेते हैं क्योंकि बहुत कम इलेक्ट्रिसिटी ये कंज्यूम करता है। इसमें आप 5 ईयर कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी भी क्लेम कर सकते हैं। उसके लिए आपको इंस्टॉलेशन के समय कुछ आई थिंक 350 रुपीज़ एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। इसकी फुल 5 ईयर कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी आपको मिल जाएगी। ये स्टॉक में अवेलेबल है। इसका प्राइस है 35,000। ज़्यादा जानकारी के लिए आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं।